उतर सकता ना क्या गीजर अरे इधर मेरे पॉइंट देना मेरे को हाँ पॉइंट तो मैं दे रहा हूँ ना नीचे लाइट का पॉइंट दे दूंगा हाँ उधर मत दो उधर मत एक डाल दो हाँ पानी को इधर नीचे टूटा है नीचे उतर है कहाँ से इधर फंसे इधर नीचे चला मैं एक पॉइंट इधर डाला दे रहा हूँ ठीक है और बटन उधर रखता हूँ उसका इधर मालूम क्या करना कैंसिल पॉइंट पर रखना हाँ ये वायर खुलवा दो वायर अच्छा अजीत से थोड़ा वायर बोर्ड उसके बाद किधर को ओपन बोर्ड ठोक देगा कैसे मत करवाओ खाली पॉइंट उधर डलवा दो ना आखिरी वायर खुलवा तो बस